सो हेलो गाइस, मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर आपके जैसे कि ये मेरी एल्बम है ग्लेरी है, तो यहाँ पर मैं अगर कोई भी वीडियो प्ले करता हूँ तो उस वीडियो का यहाँ पर देखोगे तो वॉइस नहीं आएगा। ठीक है, वॉइस एकदम नहीं आएगा। कोई भी वीडियो प्ले करूँगा उसका आवाज़ नहीं आएगा, ऑटोमेटिक प्ले होने लगता है हम ऐसे एक वीडियो पर क्लिक करते ही। तो दोस्तों काफ़ी बार आपके भी ऐसा होता है कि ये आप वीडियो पर क्लिक करते ही उसकी वॉइस ऑन हो जाती है, जिससे आपको यहाँ पे प्रॉब्लम आती है। तो आप इसे बंद करना चाहते हैं, जैसे कि आप कोई भी वीडियो प्ले करोगे तो उसके डायरेक्ट इसकी वॉइस नहीं खुलेगी, इस पर टैप करना पड़ेगा तभी इसकी वॉइस खुलेगी। ठीक है, इसे प्ले करेंगे यहाँ पे और उसकी वॉइस पर टैप करेंगे तभी इसका वॉइस खुलेगा। जैसे सेटिंग, जी हाँ दोस्तों, आप ये देख लीजिए, अब मैंने टैप किया तब वॉइस खुली। आप भी अगर इस सेटिंग को डिसेबल कर देते हैं तो आपके कोई भी वीडियो पर आप क्लिक करते हैं तो वो ऑटोमेटिक वॉइस उसकी ऑन नहीं होगी। तो वो ऑफ ऑन करने के लिए आपको अपनी मोबाइल की गैलरी में आ जाना है, इस तरीके से एल्बम में। फिर आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है ऊपर की साइड में थ्री डॉट का, इस पर क्लिक कीजिएगा। थ्री डॉट थ्री लाइन का ऑप्शन पे इस पर क्लिक करते ही आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलते हैं, सेटिंग एंड एडिट का ऑप्शन। ठीक है, एडिट एंड सेटिंग का, तो सेटिंग वाला ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। सेटिंग वाले ऑप्शन पर आप जैसे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं। तो यहाँ पर आपको ये वाला ऑप्शन ढूंढ लेना है, ऑटो वीडियो एंड विदाउट साउंड, ये वाला ऑप्शन। ठीक है, ऑटो वीडियो एंड विदाउट साउंड यानी कि मैं वीडियो पर क्लिक करूँगा लेकिन विदाउट साउंड वह प्ले होगा। इसको मैंने इनेबल किया हुआ है, तो आप भी इनेबल कर दीजिएगा, जिससे क्या होगा कि वॉइस ऑटोमेटिक ही ऑफ जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि मैं वीडियो पर क्लिक करते ही उसकी वॉइस ऑन हो जाए तो आप इसे डिसेबल कर दीजिएगा, जिससे आप जिस भी वीडियो पर क्लिक करोगे वो ऑटोमेटिक उसकी वॉइस ऑन हो जाएगी। तो जैसे कि हमने इस वीडियो पर क्लिक किया, अब इस वीडियो पर हम फॉलो गाइस, अगर आप किसी भी इस तरीके से आपको ऑटोमेटिक वॉइस का ऑप्शन ऑन हो जाएगा। तो गाइस वीडियो कैसे लगी कमेंट करके जरूर बता देना। अगर वीडियो लगे वीडियो को लाइक करें, साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें ऐसे ही वीडियो देखने के लिए।